بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قال الله تبارك
وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار سارے مل کے سبحان اللہ کہتے ہیں. یہ کن کا تذکرہ ہے؟ جن کے تذکرے عرش والا رحمان کر رہا ہے. تھوڑی آواز کم کر دیں. کم. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. هم فخر سے کہتے ہمارے ہیں صحابہ. تھوڑی آواز اور کم کر دو. ہم فخر سے کہتے ہیں کہ ہمارے ہیں صحابہ واللہ ہمیں جان سے بھی پیارے ہیں صحابہ. ہم فخر سے کہتے ہیں کہ ہمارے ہیں صحابہ واللہ واللہ ہمیں جان سے بھی پیارے ہیں صحابہ محمد مصطفیٰ چاند ہیں تو ستارے ہیں صحابہ محمد مصطفیٰ چاند ہیں تو ستارے
है सहाबा या इलाही आज तो सिद्दीक साईमां पैदा कर या इलाही आज तो सिद्दीक साईमां पैदा कर उमर फारूक जैसा कोई बहादुर इंसान पैदा कर ऐ मेरे अल्लाह आज तेरे नबी के यारों को गालियां दी जा रही हैं कोई उम्र पैदा कर दे दिल से आमीन कह दो अल्लाह कोई उम्र पैदा कर दे आज कश्मीर फलस्तीन मुसलमान परेशान है आज रियासत मदीना जिसे कहा गया पाकिस्तान के मोटरवे पे बच्चों के सामने माँ से ज़ियादती की जा रही है अल्लाह कोई उम्र पैदा कर दे या इलाही आज तो सिद्दीक साईमां पैदा कर उमर फारूक जैसा कोई बहादुर इंसान पैदा कर जहां से गुम हया हो वहां उस्मान पैदा कर अलीयुल मुर्तजा शेर खुदा जैसा कोई पैदा कर आमीन अल्लाहुम्मा आमीन हम्दो सना के बाद बेशुमार दुरूद व सलाम सलातो सलाम उस जात अकदस व अतयब व अतहर पे जिनका नाम मुबारक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व बारिक व सल्लम है अहबाबे गिरामी बसिलसिला दिफाए सहाबा व अहले बैत आज का खुतबे जुमअतुल मुबारक अल्लाह जल्ला शानहु आज की इस खुतबे जुमा में मेरी और आप सब की हाजिरी को कबूल करते हुए हमें कियामत के दिन सहाबे किराम के कदमों से उठने की तौफीक अता फरमाए अल्लाह वालों बगैर किसी लंबी चौड़ी तमहीद के सहाबा ये एक बहुत बड़ा लफ्ज है बहुत बड़ा इनाम है लफ्ज़ सहाबी का तमगा लेने के लिए मेहनत की मुशक्कत की रात दिन जागने की जरूरत नहीं ये लफ्ज़ सहाबी सहाबी का तमगा सहाबी का इनाम ये मेहनतों मुशक्कतों से हासिल नहीं होता बल्कि सहाबी का तमगा सहाबी का एजाज
یہ رب کے انتخاب سے ہوتا ہے۔ کائنات کے رب نے، کائنات کے مالک نے 14 طبق میں، 7 آسمانوں میں، 7 زمینوں میں، سارے جہان میں، جہانوں میں اللہ نے دیکھا جس کا دل سب سے زیادہ پاک تھا، جس کا دل سب سے زیادہ صاف تھا، جس کا دل سب سے زیادہ مضبوط تھا، جس کا دل سب سے زیادہ قوی اور متحمل مزاج تھا۔ کائنات کے رب نے 14 طبق میں، سارے جہان میں جب اس دل کو دیکھا تو اس دل پہ اللہ نے قرآن نازل فرما دیا۔ قاری صاحب ذرا آواز سیٹ کر دیں، آواز موٹی گاڑی کی، آواز موٹی گاڑی کی۔ اور پھر اس دل پہ قرآن اتارا، اور لفظ قرآن جب اس دل پہ آیا تو کائنات کے رب نے، کائنات کے رب نے اس انسان کو محمد الرسول اللہ بنا دیا ہے۔ اب دیکھیں نا، پھر کائنات کے رب نے، اللہ جل شانہ نے سارے جہان میں دیکھا، ساری زمینوں میں، سارے آسمانوں میں دیکھا، کائنات میں جن کے دل سچے تھے، جن کے دل اچھے تھے، جن کی زبانیں اور دل ایک تھے، جو دل کے سچے، زبان کے سچے تھے، قربان ہونے والے تھے، قربانی دینے والے تھے، اپنا تن من دھن مصطفیٰ پہ، دین پہ، ناموس پہ قربان کرنے والے تھے، کائنات کے رب نے انہیں 144,000 صحابہ کا انتخاب دے دیا ہے۔ 100,000 کم و بیش، 44,000 صحابہ کا انتخاب دے کے پھر قرآن میں اللہ نے اعلان کر دیا، فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ اللہ اللہ، ان جیسے بن کے تو دکھاؤ، بس آپ سبحان اللہ کہتے ہیں، مسجد سبحان اللہ اور آپ سبحان اللہ کہتے ہیں، ان جیسے بن کے تو دکھاؤ، ان جیسے ہو کر تو آؤ، ان جیسی زندگیاں بنا کر کے آؤ، ان جیسا ایمان بنا کر کے لے آؤ، ان جیسی ہمت، ان جیسا جذبہ، ان جیسا شوق، ان جیسا ولولہ، ان جیسی غیرت، ان جیسی اطاعت، ان جیسی محبت، ان جیسا احسان، ان جیسی قربانی، نبی کے صحابہ جیسا بن کر کے تو دکھاؤ، ہے کسی کی ہمت؟ اگر کوئی بن کر دکھائے گا، میں اللہ کا اعلان ہے، کل قیامت کے دن فقد اہتدوا، صحابہ بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے، ان کے نقش قدم پر چلنے والے کو بھی جنت عطا کر دوں گا۔ ان جیسے بن کے تو آؤ۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں قریش مکہ آئے،
कुफार मक्का कुरैश मक्का आकर के कहने लगे ए मुहम्मद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फैसला बादियो, तुम इस मुहर्रम में ज्यादा जोश में आए हो या वैसे ही जोश में हो? अल्लाह तुम्हारा जोश कबूल फरमाए। कुरैश मक्का कुफार मक्का इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, आकर के कहने लगे ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपकी बात सुनने के लिए तैयार हैं, हम आपकी बात को बैठ करके इत्मीनान से सुनने के लिए तैयार हैं, हमारी एक शर्त है, जिस वक्त हम कुरैश के सरदार आपकी खिदमत में बैठे होंगे, आपके पास बैठे होंगे, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त तेरे गरीब सहाबा तेरी महफल में ना आए, उस वक्त तेरे मिस्कीन सहाबा हमारी महफल में ना आए, क्योंकि हम सरदार मक्का है, हमारा एक नाम है, हमारा एक मेयार है, हम सरदार हैं, हम गरीबों में बैठकर आपकी बात को नहीं सुनना चाहते, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मेरे महबूब ने कुरैश मक्का कुफार मक्का की ये पेशकश कबूल फरमा ली। उठाएं उठाएं सहीहुल बुखारी का तीसरा तीसवां पारा पढ़े। पेशकश कबूल की कौन सहाबा? इन लोगों ने लफ्ज सहाबा को समझा ही नहीं है। सहाबा कौन थे? अब मेरे पाक नबी ने मीटिंग के लिए मुजाकरात के लिए कुफार मक्का को टाइम दे दिया, आ गए। मेरे महबूब उनके सामने रब की तौहीद का डंका बजा रहे हैं। कुरैश मक्का बैठे हैं, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक गरीब सहाबी रजी अल्लाहु ताला अन्हो इमाम कायनात की महफल में मजलिस में आकर के कहता है, या रसूल अल्लाह फला मसला किस तरह है, फला बात किस तरह है, फला दीन की बात किस तरह है, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पे सलवटें पड़ गई, नाराजगी वाला चेहरा बनाकर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ओ अब्दुल्ला इब्ने मक्तूम, तुझे पता नहीं कुरैश मक्का आए हुए हैं और तू इनके दरमियान आकर के सवाल करने लग गया, कौन सहाबा? मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पे सलवट पड़ जाती है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने मक्तूम रजी अल्लाह ताला अन्हु वो चले जाते हैं रोकर आंसू बहाकर, है मेरी जिंदगी के अमल बर्बाद हो गए, मैंने हुजूर को नाराज कर दिया, मैंने मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिस में जाकर अपने नबी को नाराज कर दिया है, रोई जा रहे हैं, आंसू गिरते जा रहे हैं, काबा के रब की कसम फैसलाबादी हो मस्जिद सुबहानल्लाह में खुतबे जुमा पढ़ने वालों, सुनो कौन सहाबा
सहाबा, मैं सिद्दीक अकबर का शान अभी बयान नहीं कर रहा, मैं जनाबे फारूक की असमत अभी बयान नहीं कर रहा, मैं जनाबे जिन्नुरैन का अभी हया पेश नहीं कर रहा, मेरे नबी कायनात की जमात का गरीब साहबी, रब की अदालत में इज्जत कितनी है, मकाम कितना है, शान कितनी है। अभी अब्दुल्ला इब्ने मक्तूम रजी अल्लाह अन्हु वापस अपने घर चले जाते हैं, है मैंने हजूर को नाराज कर दिया, कायनात के रब ने आसमानों से जिब्रील को कुरान दे करके मक्के में भेज दिया, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा ऐलान है, ये मजलिस खत्म कर दे, ये जलसा खत्म कर दे, ये मजलिस बर्खास्त कर दे, हमें इनकी जरूरत कोई नहीं। आप मुझे ये बताएं कि आपने अपनी पेशानी पे सलवटें क्यों डाली जब अब्दुल्ला इब्ने मक्तूम आए थे। अल्लाह अल्लाह, सहाबा का शान, दिफाए सहाबा, और दिफा कौन कर रहा है? जिसको लफ्ज अल्लाह आता है वो बोले। फैसला बादी हो, कभी कभी ये बातें सुन लिया करो, अपने अंदर हिम्मत पैदा करो। अल्लाह की किबरियाई की कसम है, ये नमाज रोजे अपनी जगह है, अल्लाह कियामत के दिन अगर जन्नत के दरवाजे खोलेगा तो सहाबा और अहले बैत की नौकरी की वजह से खोल देगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। कुरान लेके आया और क्या कहने लगा, कुरान सुनो, फरमाया अबस व तवल्लाह, अबस व तवल्लाह अंजाअहुल अमा वमा युद्री कला अल्लाहु यज़्ज़का औ यज़्ज़करु फतन्फ़अहु ज़िक्रा अम्मा मन इस्तग़ना फ़अंत लहु तसद्दा वमा अलैका। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वमा अलैका अल्लाह यज़्ज़का व अम्मा मन जाअका यसा व हुवा यख्शा। ए मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताएं तो सही, आपने नाराजगी वाला चेहरा क्यों बनाया? कौन पूछ रहा है, किससे पूछा जा रहा है? जिसका दिल पाक है, जिसका दिल मजबूत है, जिसका दिल मुतहम्मिल मिजाज है, जिसका दिल बड़ा साफ है, जो मुहम्मद रसूलुल्लाह है, जो 14 तबक में आला है, उसको भी इजाजत कोई नहीं, उसको भी इजाजत कोई नहीं कि किसी सहाबी को देखकर, उसकी गलती को देखकर आप अपने चेहरे को नाराजगी वाला बनाए। आपस वतवल्ला अंजा उल अमा, कुरान का फैसला है। दूसरा मकाम सुने, दूसरा मकाम, ताजदार खत्म नबुवत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशीन गोई दी, जो बातें फरमाई, अल्लाह की इज्जत की कसम है, मेरे महबूब की बताई हुई हर बात 100% सच्ची साबित हुई है। ए अली जी या रसूल अल्लाह, फलाम मकाम पे एक औरत हमारी तमाम मीटिंग जो हमने मशवरे किए वो सारे फैसले इरादे एक खत में
محفوظ کر کے لے کر جا رہی ہے، فلاں جگہ، فلاں مقام، فلاں بستی۔ علی جاؤ، اگر یہ خط قریش مکہ کو مل گیا تو بہت نقصان ہوگا۔ تین صحابہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی قیادت میں سفر شروع کرتے ہیں، جب وہ بستی آئی، توجہ میری طرف، جب وہ بستی آئی، وہ جگہ آئی، وہ مقام آیا جو میرے محبوب نے فرمایا تھا۔ حضرت علی کا بیان ہے، قسم ہے پیدا کرنے والے کی، جو جگہ، جو مقام اللہ کے نبی نے بتایا تھا، اس جگہ سے اس عورت کا ایک قدم نہ آگے تھا نہ پیچھے تھا۔ عورت کو پکڑا، گرفتار کیا۔ صحابہ نے کہا، بی بی تیرے پاس ایک جاسوسی خط ہے، وہ خط ہمیں دے دے۔ اس عورت نے انکار کیا، میرے پاس کوئی خط نہیں۔ صحابہ کرام نے دھمکی دی کہ خط دے دے، کہا میری تلاشی لے لو، مجھے دیکھ لو، میرے پاس خط نہیں۔ واقعی اس کے پاس خط نہ نکلا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے قیادت میں، ماتحتی میں جو تین صحابہ تھے، ان میں سے ایک کہنے لگا، علی اس کو جانے دے، خط نہیں نکلا۔ شیر خدا نے، حیدر نے، حسنین کریمین کے ابا جان نے، داماد مصطفیٰ نے، علی المرتضیٰ نے فرمایا، جاؤ، پلٹ جاؤ، میں اس وقت تک نہیں آؤں گا جب تک خط نہیں لوں گا۔ کہا کیوں؟ کہا کائنات کی ہر چیز غلط ہو سکتی ہے، کعبہ کے رب کی قسم ہے، میرے بتائے ہوئے محمد عربی کی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ اللہ اکبر۔ بی بی خط دے دے، خط نہیں دے گی تو پھر حضرت علی نے فرمایا، اگر خط نہیں دے گی، لنڈن بننا کے ہم پھر تجھے برہنہ کر دیں گے۔ وہ ڈر گئی اور اس نے اپنے بالوں میں سے وہ خط نکال کے علی شیر خدا کے ہاتھ پہ رکھ دیا۔ جب شیر خدا کے ہاتھ پہ خط رکھا، خط لے کے اس عورت کو گرفتار کر کے مدینے آئے۔ شان صحابہ سنے، شان صحابہ سنے، دفاع صحابہ سنے۔ پہلی دلیل اللہ کے قرآن سے دی، عبس و تولا، نبی کے چہرے پہ ناراضگی کے آثار ہوئے، اللہ نے دفاع کیا، نہ میرے محبوب، صحابہ کو دیکھ کے چہرے پہ ناراضگی نہ لائے۔ دوسری دلیل، نبی کائنات کے مدینے میں جب شیر خدا علی پہنچے، خط دیا، اس خط پہ نام ایک صحابی کا لکھا ہوا تھا، حضرت سیدنا حاطب رضی اللہ عنہ کا۔ آپ نے جب وہ خط پڑھا، صحابہ نے پڑھ کے سنایا، میرے محبوب کے سامنے صحابی رسول جناب حاطب کا نام لیا گیا تو وہ مجلس میں بیٹھا ہوا تھا۔ جب اس صحابی کا نام لیا گیا، حضرت عمر کھڑے ہوئے، ادھر دیکھیں، کھڑے ہوئے، نیام سے تلوار نکالی، یا رسول اللہ مجھے حکم دیجئے، اس منافق کا جسوس کا، منافق کا جسوس کا میں سر قلم کروں۔ میرے محبوب نے فرمایا، اے عمر، لفظ منافق نہ بول، جسوسی خط ہے، اس نے جسوسی کی ہے، اس نے مکے والوں کو خبر دینا چاہیے۔ حاطب، تو نے یہ قدم کیوں اٹھایا؟
या रसूल अल्लाह, मैंने इसलिए उठाया कि आपने फतह मक्के के हवाले से वहां पर चढ़ाई के फैसले किए, तो मैं इसलिए ये कह रहा था कि मक्के वालों को इतला दो जाओ वहां मेरा कोई नहीं है, मेरे बीवी बच्चे अकेले हैं, चलो वो मेरे बच्चों को अमान देंगे। इस अमान की खातिर मैंने ये खत भेजा ताकि मेरा उन पर एहसान हो जाए, मक्का के काफरों पे एहसान हो जाए। हजरत उमर को और गुस्सा आया, तलवार निकाली, उठाओ सही मुस्लिम, उठाओ सही बुखारी, काबा के रब की कसम है फजाले सहाबा, बाप निकालो। हजरत उमर ने तलवार निकाली, आका हुक्म दीजिए इसका सर कलम करो, आओ सामने सहाबा, दिफाए सहाबा। मेरे महबूब ने, मेरे पैगंबर ने जवाब क्या दिया कि ए उमर, तलवार नियाम में डाल ले, हातिम पे तलवार नहीं चलानी। क्यों? इसलिए कि ये बद्री साहबी है। ये कौन है? ये बद्री साहबी है। मैदान बदर में लड़ने वालों को अल्लाह ने अरशे मुअल्ला से इधर देखे, हदीस का तर्जमा कर रहा हूं, अल्लाह ने अरशे मुअल्ला से झांक कर मैदान बदर में देखा। ऊंची कह दे, लफ्ज सुने, लफ्ज का तर्जमा, अल्लाह ने झांक कर अरशे मुअल्ला से मैदान बदर में देखा, फौरन मैदान बदर में जिब्रील को भेजा और फरमाया, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे मेरी इज्जत की कसम है, मुझे मेरी जलाल की कसम है, मुझे मेरे मकाम की कसम है, ए महबूब, मैंने बद्री सहाबियों को देखा, लड़ते हुए देखा, इन्हें बहादुरी दिखाते हुए देखा, इस्लाम की खातिर कटते हुए देखा, काटते हुए देखा, आपके लिए गुलामी करते हुए देखा, नौकरी करते हुए देखा, बीवी बच्चों की परवाह नहीं, अपने खानदान की परवाह नहीं, अपने माल की परवाह नहीं, अपनी परवाह नहीं, लड़ते जा रहे हैं। इस्लाम को जीत मिली, कुफर हारा, सहाबा जीत गए। आसमान से अरशे अल्लाह के रब ने जिब्रील को भेज के फरमाया, ए महबूब, इन्हें कह दीजिए मैंने इनके ऊपर जन्नत को वाजिब कर दिया है, आज के बाद अगर ये अमल करना भी छोड़ दे। फरमाया वस्साबिकून अल्लवलून मिनल मुहाजिरीन, वस्साबिकून अल्लवलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, जो सबकत लेने वाले हैं, हिजरत करने वाले हैं, फिर हिजरत करने वालों की मदद करने वाले हैं, फिर मैदानों में निकलने वाले हैं, फिर लड़ने वाले हैं, फिर जंग करने वाले हैं, फिर जिहाद करने वाले हैं, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने सातों आसमानों में ऐलान कर दिया, आपको पैगाम दे दिया। अल्लाह क्या पैगाम है? फरमाया सिर्फ ये दो गिरोह नहीं, मुहाजिरीन और अंसार, सिद्दीक उमर, उस्मान हैदर नहीं, मक्के से जो हिजरत करके आए मदीने वालों ने, जिन्होंने मदद की, अंसार मदीना भी, मुहाजिरीन भी, अंसार भी, दोनों गिरोह। अल्लाह क्या ऐलान है? फरमाया मैंने इन पे जन्नत को वाजिब कर दिया है। और तीसरा गिरोह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, तीसरा गिरोह, वल्लवीन तबऊहुम बि एहसान, तीसरे नंबर पे वो लोग अल्लाह ने बयान कर दिए जो इन मुहाजिरीन और अंसार की
मोहब्बत में जिंदगी गुजारेंगे, इनकी पैरवी करेंगे, इनके नक्शे कदम पे चलेंगे, इनकी बात मानेंगे, इनसे मोहब्बत करेंगे, इनकी जिंदगियों जैसी जिंदगी बनाएंगे। और अल्लाह फरमाते रजी अल्लाह अन्हुम वरदू अन्हु। ओ लोगों सुनने वालों तवज्जो से सुनो, सिद्दीक उमर के खिलाफ बोलने वालों, मैं इतना जुमला बोलूंगा, ज्यादा बात नहीं करूंगा। अल्लाह तुम्हें हिदायत नसीब फरमा दे, अल्लाह हिदायत नसीब फरमा दे। ओ सिद्दीक उमर के खिलाफ बोलने वालों कुरान सुनो, अगर कुरान पर यकीन है, अगर कुरान नहीं मानते, तुमने रब को भी ना माना, तुमने कुरान को भी ना माना, तुमने सहाबा को भी ना माना। कौन सहाबा? रजी अल्लाह अन्हुम वरजू अन्हु। आज तेरे इस मुल्क को मिल्लत में फेसबुक पर कॉन्फ्रेंस की जाए और उसे फेसबुक पर चढ़ा दी जाए, पोस्ट लगा दी जाए। हम अपनी किताबों को देखते हैं, हमारी किताबों में अमीरे मुआविया के साथ रज़ियल्लाहु अन्हुम नहीं है, अमीरे मुआविया के साथ रज़ियल्लाहु अन्हुम नहीं है। हम नहीं कहेंगे सिद्दीक़ उमर के साथ रज़ियल्लाहु अन्हुम नहीं है, हम नहीं मानते, हमारी किताबों में नहीं। काबा के रब की कसम है, कारी जमील अजमल का ऐलान है, फैसलाबाद के अंदर है। लोगों सुन लो, जिन किताबों में सिद्दीक की गुस्ताखी हो, जिन किताबों में फारूक की गुस्ताखी हो, जिन किताबों में अमीरे मुआविया की गुस्ताखी हो, अल्लाह की कसम हमारा ऐलान है उन किताबों को जला दिया जाए। अल्लाह की किब्रियाई की कसम, मैं तेरी किताबों को नहीं मानता, मैं उस किताब को मानता हूं जो मुस्तफा के दिल पे उतरी है। रज़ी अल्लाहु अन्हुम वरज़ू अन्हु वअअद्दा लहुम जन्नातिन तजरी तहतहल अन्हार खालिदीन फीहा अबदा। ओ लोगो, अल्लाह का ऐलान है ये जन्नत में हमेशा रहेंगे, इन्हें कोई निकाल नहीं सकता। जालिकल फौजुल अजीम। पूछने वाले ने मुहद्दिसीन से पूछा, टाइम नहीं है इधर उधर जाने की, टाइम नहीं है शेर पढ़ने की भी, टाइम नहीं है शायद किसी के दिल पे बात असर कर जाए, टाइम नहीं है कि मैं खुतबा जुमा में इंतजामिया पे तनकीद करूं, मैं खुतबा जुमा में लोगों को निशाना ही। टैम का तकाजा यह है, यके बाद दीगरे सहाबा के दिशा में, सहाबा की मोहब्बत में दलाल पेश करो, ताकि अल्लाह इन दुनिया वालों की आंखें खोल दे। किसी ने पूछा मुहद्दिसीन से, मुहद्दिस वक्त से पूछा, उमर बिन अब्दुल अजीज अफसल है रहमतुल्लाह अलैह या अमीरे मुआविया अफसल है? बादियों मुहद्दिस वक्त ने, मुहद्दिसुल आसर ने जवाब दिया, अगर मैं जोहद देखूं, अगर मैं तकवा देखूं, अगर मैं अदल इंसाफ देखूं, अगर मैं नमाजें देखूं, अगर मैं रोजे देखूं, अगर मैं रहम दिली देखूं, अगर मैं जोहद और तकवा देखूं, तो उमर बिन अब्दुल अजीज को अफजल कहूं। मगर सवाल करने वाले सुन ले, उमर बिन अब्दुल अजीज की जिंदगी की सारी नेकियां कौन? उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह जिनके दौरे अकदस में भेड़िया और बकरी एक तालाब से पानी पिया करते थे, जिनका दौर इंसाफ का दौर था, जिनका दौर रहमदिली का दौर था, जिनके दौर में कोई जकात लेने वाला नहीं था, सब देने वाले थे, जिनका दौर खुशहाली का दौर था। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज का यह मकाम
मगर सवाल करने वाले अमीरे मुआविया की बात करता है रजी अल्लाह अन्हु, सुन ले हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज की जिंदगी की सारी नेकियां एक तरफ, अमीरे मुआविया का घोड़े पे बैठ के और घोड़े को दुड़ाकर जिहाद करना, मेरा फैसला है कि जो घोड़े के कदमों से गर्दो गुबार उठा है उस गर्दो गुबार का भी उमर बिन अब्दुल अजीज की जिंदगी की नेकियां मुकाबला नहीं कर सकते। والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار صحابہ کرام کے متعلق باتیں کرنے والوں سن لو، اللہ کی کبریائی کی قسم ہے اور میں صحابہ کا دفاع کیوں نہ کروں، آپ صحابہ کا دفاع کیوں نہ کریں، یہ مسجد والے صحابہ اہل بیت کا دفاع کیوں نہ کریں، ہماری زندگی کی خواہش ہے کہ ہم قیامت کے دن صحابہ کی صفوں میں کھڑے ہو جائیں، جس کی خواہش ہے انشاءاللہ کہے، جہاں صحابہ کھڑے ہوں حوض کوثر پہ ان قطاروں میں ہم بھی کھڑے ہیں، ہم صحابہ کی قطاروں میں کھڑے ہو جائیں۔ چوتھی دلیل قرآن سے، ہم ان کے ساتھ کیسے کھڑے ہوں گے جب ان سے محبت کریں گے، ان کا دفاع کریں گے، ان کی عزت اور ناموس کو اپنے ایمان کی بنیاد بنائیں گے، ہمارا اٹھنا صحابہ کے نام، ہماری زندگی صحابہ کے نام، ہمارا بیٹھنا صحابہ کے نام، ہمارا ہر عمل صحابہ کے نام، اس کا مطلب ہے صحابہ کی محبت میں، صحابہ کی محبت میں صحابہ کا شان بیان کرتے ہوئے دفاع کرتے ہوئے، اور اللہ قیامت کے دن صحابہ میں ہمیں انشاءاللہ جمع کرے گا۔ کیوں؟ فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا۔ صحابہ سے محبت کرنے والے نبیوں کے ساتھ ہوں گے، اللہ کے نبی کی بات ماننے والے، اللہ کے نبی کی اطاعت کرنے والے، اے صحابہ سے محبت حضور کی بات کی پیروی ہے، حضور کی اطاعت ہے، صحابہ سے محبت حضور کی اطاعت ہے، اللہ کے نبی کی اطاعت ہے۔ حضور نے فرمایا صحابی کن نجوم، صحیح مسلم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، اور صحابہ پر تھوکنے والوں وہ ستارے ہیں، تھوک تمہارے چہروں پہ واپس آئے گی، اللہ کی قسم تمہارے بھونکنے سے تھوکنے سے صحابہ کی عظمت میں کمی نہیں آئے گی، وہ ستارے ہیں، آج سے 1400 سال پہلے بھی چمکتے تھے، اللہ کی قسم ہے قیامت کی دیواروں تک چمکتے رہے۔ کون صحابہ؟ یمن کا قافلہ جا رہا ہے، یمن کے قافلے میں عورتیں بھی، بچے بھی، جوان بھی، بوڑھے بھی شامل ہیں، یمن پر قافلے والوں پر ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا، ڈاکوؤں نے حملہ جس وقت کر دیا، مال بھی لوٹا اور ایک بچہ بھی اٹھا لیا، مال بھی لے گئے، بچہ بھی لے گئے، ایک ماں کا لال بھی چھین کر کے لے گئے، مکہ میں آ کے عکاظ بازار میں اس بچے کو بیچ دیا، عکاظ بازار میں اس بچے کو بیچنے کے بعد چلے گئے، یہ بچہ بکتا بکتا سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں آ جاتا ہے،
गुलामी में आ जाता है। उम्मुल मुमिनीन अम्मी खतीजा रजी अल्लाह अन्हा ने ये बच्चा ये गुलाम इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया। ओ लोगों, महीने गुजर गए, साल गुजर गए, लोगों वक्त गुजर गया। यमन के इलाके से लोग मक्के में आए हुए थे और निगाह हजरत जैद रजी अल्लाह अन्हो पे पड़ जाती है। तब हजरत जैद पे निगाह पड़ गई, वापस जाकर बताया, ए बीबी रोना, तेरा बेटा हमने मक्के में देखा है। ए अल्लाह के बंदे रोना, हमने तुम्हारा बच्चा मक्के में देखा है। माँ रोई जा रही है, बाप रो जा रहा है, बहन भाई रोते जा रहे हैं, रिश्तेदार निढाल है, गमजदा है कि हमारा बच्चा जैद काफी सालों से गुम है। अब लोगों ने बताया कि मक्के में चले जाओ, हमने उस जैद को देखा है। एक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नामी इंसान है, उसकी गुलामी में है। यमन से काफिला चलता है, पैसे उठा कर आते हैं, दिरहम दिनार उठा करके आते हैं कि अपने बेटे जैद को गुलामी से छुड़ा करके ले जाएंगे। कौन सहाबा दिफाए सहाबा शान सहाबा, तवज्जो कीजिए, गौर कीजिए। मक्कातुल मुकर्रमा में आकर मेरे नबी का नाम पूछा, लोगों ने नाम बताया, मदीनतुल मुनव्वरा, मक्कातुल मुकर्रमा, मदीनतुल मुनव्वरा मेरे नबी का शहर है, मक्कातुल मुकर्रमा भी मेरे नबी का शहर है। वो आकर के पूछने लगे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पूछने लगे। लोगों ने बताया, फलां जगह है, खिदमत में हाजिर हो गए, चेहरा देखने लगे, चेहरा देखते ही रहे। इतना हुसैन चेहरा तो हमने आज तक देखा ही नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहने लगे, हुजूर हम यमन से आए हैं, हमारा बच्चा आपकी गुलामी में है और ये चच्चा है, मैं उसका बाप हूं। हम पैसे भी ले आए हैं, कई सालों से मां ने अपना जैद नहीं देखा, मां बीमार है, परेशानी है। लोगों, जो मर जाए तो सबर आ जाता है, बिछड़ जाए तो सबर नहीं आता। दुआ कर दीजिए, जिन मां बाप के बच्चे गुम हो गए अल्लाह उनको मिला दे, अल्लाह उनको मिला दे। मर जाए तो सबर आ जाता है, गुम हो जाए तो सबर नहीं आता। मां परेशान है, पता नहीं सर्दियों की रातें हैं, किसी ने मेरे जैद को रजाई भी दी है कि नहीं दी। गर्मियों के दिन है, किसी ने मेरे जैद को पानी भी पिलाया कि नहीं पिलाया। हजूर हम पैसे लेके आए, आप मुआवजा ले, हमारे जैद को रिहा कर दे। मेरे महबूब ने फरमाया, आने वालों तुम इतनी बातें कर रहे हो, सुनो, मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला, मैं जैद को बुलाता हूं, अगर वो पहचान ले जाने के लिए तैयार हो जाए तो मेरा तुमसे वादा, मैं जैद को नहीं रोकूंगा। और मेरा दूसरा ऐलान ये है, जो तुम पैसे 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 की बात करते, मैं मोहम्मद तुमसे पैसे भी नहीं लूंगा, आजाद कर दूंगा। जैद बिन अरसा रजी अल्लाह ताला को बुलाया गया, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफल में आए। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ओ मेरे जैद देख ये कौन आए हैं। जैद बिन हारसा की आंखों में आंसू उतर आए, बाप भी रोने लगा, चचा भी रोने लगा, आपस में मिलकर रोने लगे, बातें करने लगे, काफी देर तक बगल गिर रहे। सैयद कायनात
इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ैद ये कौन है? मेरे माँ बाप कुर्बान हो आका, ये मेरा चचा, ये मेरा बाबा है। ज़ैद ये तुझे लेने आए हैं? हाँ हाँ ज़ैद, हम तुम्हें लेने आए हैं। ज़ैद तेरी माँ बड़ी दुखी है, ना खाती है ना पीती है, कहती है मेरा ज़ैद मुझसे बिछड़ गया। ज़ैद चल हमारे साथ, तुझे गुलामी से निजात देने, आजाद कराने आए हैं। कौन साहबा, कौन साहबा? रज़ी अल्लाह अन्हु, हजरत ज़ैद कहते हैं, ओ मेरे बाबा जी, मेरा वादा है कि मैं अम्मी से मिलने जरूर आऊंगा, मगर अब्बा जान मेरी बात सुन ले, जो माँ की झोली में बाप की आगोश में मोहब्बत नहीं मिलती, मुझे मुस्तफा के दामन में मोहब्बत मिली है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم رحماء بينهم رحماء بينهم कौन साहबा? सालों बाद बाप मिला है अल्लाह के वास्ते। जो आखिरी बात, सालों बाद बाप मिला, मुस्तफा की मोहब्बत पे कुर्बान कर दिया, मां की पेशीन गोई मिली, अम्मा जिंदा है, तेरे गम में रो रही है, अब्बा जान जरूर मिलने आऊंगा, मगर मुस्तफा को नहीं छोड़ सकता। कौन साहबा जिन्होंने तख्तेदार पे मुस्तफा को ना छोड़ा? ओ कहे सुमैया यासिर प्यारे, दीनु ना तू डोली, पावे टुकड़े टुकड़े होवी, पर कलमे तैयब बोली। ए दुनिया है चार दिहाड़े, ते ओड़क नू मर जाना, इस दुनिया दी खातिर छड़ी ना तू सोना महबूब रबाना। फइन आमनु बिमिसली मा आमनतुम बी फकदी तदउ। कौन सा बाप टुकड़े टुकड़े होकर भी मुस्तफा को ना छोड़ा, सूली पे लटक के भी मुस्तफा को ना छोड़ा? खुबैब तेरा दिल करे तुझे उतार दे, तेरी जगह मुस्तफा को ला के यहाँ खड़ा कर दे। कहा जालमो, तुम ये कहते हो कि मैं सूली से उतर जाऊं, मेरी जगह मेरा नबी आए। और जालमो, तुम सूली की बात करते हो, खुबैब कहते हैं मेरा ये भी दिल नहीं करता मुहम्मद के तलबों पे कोई कांटे चुभ जाए। दिफाए साहबा, शाने साहबा, अल्लाहु अकबर। गौर कीजिए, मेरे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए, उम्मुल मुमिनीन आयशा रजी अल्लाह अन्हा से पूछा, ओ मेरी आयशा, घर में कुछ खाने के लिए है? उम्मुल मुमिनीन ने जवाब दिया, अल्लाह के हबीब, घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है, राशन भी कोई नहीं कि मैं पका के आपके सामने पेश कर दूं, मेरे घर में कुछ भी नहीं है। मेरे महबूब फरमाते, अच्छा आयशा,
अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नबी चार पैसे उठे और दरवाजे से बाहर जाने लगे। उम्मुल मोमिनीन कहती है, सही मुस्लिम के हवाले से, उम्मुल मोमिनीन कहती है कि मैंने पूछा हुजूर किधर जा रहे हैं, आका फरमाते हैं ऐसा भूख लगी थी खाना पूछा, तूने बोला घर में कुछ नहीं है, मैं अब मस्जिद नबवी में जा रहा हूँ, अल्लाह की चौखट पे जा रहा हूँ। मेरे नबी चले गए, मेरे महबूब मस्जिद में चले गए। थोड़ी देर हुई है, दरवाजे पे दस्तक हुई है, उम्मुल मोमिनीन ने पूछा कौन आया है, अम्मी अम्मी दरवाजा, दरवाजे पे उस्मान आया है, जिन्नुरैन आया है, उस्मान गनी है, अम्मी हजूर से मिलने आया हूँ। अम्मी जान कहती हैं आका मस्जिद में गए हैं, अम्मी नमाज का वक्त तो नहीं है, हजूर मस्जिद में गए हैं, खैरियत तो है, अम्मी बताओ तो सही, नहीं उस्मान बेटा कोई बात नहीं, अम्मी बताओ तो सही, फैसला बाजी हो, दिलों पे हाथ रख लो, फिर पता नहीं तेरी मेरी जिंदगी रहे के न रहे, फिर दोबारा मुलाकात हो के न हो, अपने अंदर एक ऐसी मोहब्बत बिठा साहबा की, काबा के रब की कसम है। उम्मुल मोमिनीन कहती है उस्मान बेटा रज़ी अल्लाह अन्हु कोई बात नहीं, नहीं नहीं अम्मी बताओ वजह क्या है, ए उस्मान एक महीना हो गया है घर में चूल्हा नहीं जला, घर किसका है, मोहम्मद रसूलुल्लाह का, घर किसका है, नबियों के इमाम का, घर किसका है, नबियों के सरदार का, घर किसका है, इमामों के इमाम का, घर किसका है, 14 तबक के सरदार का, घर किसका है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, एक महीने से चूल्हा नहीं जला। टाइम ज्यादा हो गया वरना यह वाक्य पूरा करता, वरना यह वाक्य पूरा करता। एक महीना हो गया फैसलाबादी और नबी के घर में चूल्हा नहीं जला। अम्मी जान इतनी भी बात गई गुजरी नहीं, आप एक दफा पैगाम तो भेज देते। एक महीने का अरसा गुजरा, हर नमाज में उस्मान की नबी की मुलाकात होती है, मेरे नबी के घर में एक महीने से चूल्हा नहीं जला, मेरे नबी ने जिक्र नहीं किया, मेरे महबूब ने जिक्र नहीं किया। उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु घर जाते हैं, वो लोगों राशन उठाया, पैसे उठाए, दिरहम दिनार उठाए, राशन उठाया, उम्मुल मोमिनीन के दरवाजे पे आ गए। अम्मी जान ये राशन लीजिए, ये पैसे लीजिए, अगर कोई इस तरह की बात हो अम्मी थोड़ा सा पैगाम तो भेज दिया करो। उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फौरन आटा गूंदा, रोटी पकाने लगी, हांडी बनाने लगी। ओ लोगों इधर से इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी भी हुई। लॉकडाउन देखने वालों तुमने भी देखा फाका क्या होता है, लॉकडाउन से गुजरने वाले तुमने देखा बड़े बड़े सफेद पोश परेशान थे, बड़े बड़े सफेद पोश परेशान थे। तेरे गुजरांवाला के चौक अब्दुल्ला के अंदर, अब्दुल्ला चौक के अंदर, गुजरांवाला के अंदर एक बाबा सफेद दाढ़ी वाला है, लोग उसे पीट रहे थे, उसको मार रहे थे। एक गाड़ी पर जाने वाला बंदा गाड़ी से उतरा और उसने पूछा लोगों बाबे को क्यों मारते हो, कहने लगे जी आटे का थैला चोरी करके भाग रहा था।
बाबा जी इस उम्र में सफेद दाढ़ी होगी, चोरी करते हो? कहा बेटा मैं चोर नहीं हूँ, मेरी पांच बेटियां हैं, बेटा कोई नहीं। मैं एक हफ्ते से वादा कर रहा हूँ बेटियों, आज आटा लेके आऊंगा, मेरे घर में राशन कोई नहीं। मैं अब्दुल्ला चौक में आके हर रोज मजदूरी के लिए खड़ा होता हूँ, लोग मुझसे मजदूरी करवाए, मैं आटा लेकर जाऊं, पैसे लेकर जाऊं, लोग मुझे नहीं ले जाते, कहते बाबा है सफेद दाढ़ी है क्या काम करेगा। पांच दिन से चौक में सुबह से शाम तक खड़ा होता हूं, लोग बाबा समझ गए कि मजदूरी कैसे करेगा, दिहाड़ी जाय करेगा, मुझे लेके नहीं जाते। आज छठा दिन है, बेटियां भूखी हैं, बेटियों का साथ है, घर में आटा कोई नहीं, मजबूरी से उठाना पड़ा। मैं दोनों हाथों से सलाम करता हूँ उन ताजरों को, इन्होंने लॉकडाउन में सफेद पोशों की खिदमत की है, उलमा का ख्याल किया है। अल्लाह की कसम जब से लॉकडाउन खत्म हुआ, हर खुतबे जुमा में दुआ मांग रहा हूँ, अल्लाह जिन्होंने साथ दिया उन्हें कभी शर्मिंदा ना करना। एक महीने से मेरे नबी के घर में फाका है, घर तशरीफ लाए, घर में खाने की खुशबू आ रही है। ओ ऐशा, जी जी या रसूल अल्लाह, ये खाना किधर से आया है? आका जी आपके जाने के बाद उस्मान आए थे, उन्होंने आपका नाम पूछा तो मैंने बताया। ऐशा तूने उस्मान को जिक्र क्यों किया है? उस्मान तो वो उस्मान है जिसने हर मौके पे मोहम्मद अरबी का साथ दिया है। ऐसा तूने जिक्र क्यों किया उस्मान को? मुझे रोजाना मस्जिद में मिलता है, मैंने जिक्र नहीं किया, वो तो कभी मेरे साथ फर्क नहीं करता, इसलिए मैंने उसको ना बताया। हजूर मजबूर किया उसने, मैंने बता दिया। इधर देखे वो लोगों, गौर कीजिए, सही मुस्लिम उठा करके पढ़े। मेरे मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अम्मी जान कहती है, अम्मी जान राविया है, रिवायत अम्मी जान करती है, अम्मी जान गवाह है, अम्मी जान कहती है अल्लाह के नबी हर निवाला तोड़ते थे, खाने से पहले मैं देखती, आंखों से आंसू आते थे और कहते थे ए मेरे अल्लाह मैं उस्मान पे राजी हूं, ए मेरे अल्लाह मैं उस्मान पे राजी हूँ, उस्मान पे राजी हूँ, जिसका 22 मरतबा कुरान में तज़करा है। कौन उस्मान है? 27 मरतबा जुबाने नबुव्वत से जन्नत की बशारत मिली है। कौन उस्मान है? मेरे महबूब ने फरमाया, ओ लोगों सही मुस्लिम की रवायत है, मा जर्रा अला उस्मान मा अमिला बादल यूम। ओ लोगों नबी का ऐलान है, अगर आज के बाद मेरा उस्मान अमल करना छोड़ दे या जो कुछ मर्जी करे, अल्लाह ने जन्नत वाजिब कर दी है। हम फख्र से कहते हैं कि हमारे, आप भी कह दें हमारे हैं, हम फख्र से कहते हैं कि हमारे हैं सहाबा। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे दीन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। मैं अपने अल्लाह से एक मस्जिद मांग रहा हूं कि इंतजामिया भी बा अखलाक हो, अच्छी हो, और मैं एक जगह पे ठहर के खुतबे जुमा में दीन की खिदमत करूं और एक जमात तैयार हो जिनके दिलों में अहले बैत और सहाबा की मोहब्बत हो। पहले पाबंदियां लगी, फिर लॉकडाउन आया, जुम्मे की सेटिंग। मैं इस तरह मुतमिन नहीं होता कि एक जुम्मे इधर पढ़ू एक जुम्मे, दुआ कर दी दिल से कोई वली बैठा होगा कि अल्लाह ताला मुझे मुस्तकिल। वैसे तो मस्जिद मुल्तान में भी हैं लोग, लेकिन मैं बड़ी मस्जिद मांग रहा हूँ कि जहाँ पार्किंग का इंतजाम हो, लोग आ सके। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए अल्लाह मेरे ख्वाब ये पूरा कर दे, सहाबा की नौकरी करने का। ऊंची कह दे, ऊंची आमीन कह दे। हम फख्र से कहते हैं कि हमारे हैं सहाबा, वल्लाह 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 हमें जान से भी प्यारे हैं सहाबा।
محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد مصطفیٰ چاند ہیں تو ستارے ہیں صحابہ، وآخر دعوانا الحمدللہ۔